Students, let us learn about the second state of matter, that is liquid state. Let us do an activity to understand this liquid state. Collect water and cooking oil and milk and juice and holding in different containers. Put a 50 ml mark on these containers using a measuring cylinder from the laboratory. What will happen if these liquids are spit on the floor? Measure 50 ml of any of one liquid and transfer it into different containers one by one. Does the volume remain the same? Does the shape of the liquid remain the same? When you pour the liquid from one container into another, does it flow easily? We observe that liquids have no fixed shape but have a fixed volume. They take up the shape of the container in which they are kept. Liquids flow and change their shape, so they are not rigid and can be called fluid. According to the activity 1.4 and 1.5, where we saw that solids and liquids can diffuse into liquids, the gases from the atmosphere diffuse and dissolve in water. These gases, especially oxygen and carbon dioxide, are essential for the survival of aquatic animals and plants. All the living creatures need to breathe for survival. The aquatic animals can breathe underwater due to the presence of dissolved oxygen in water. Thus, we may conclude that solids, liquids, and gases can diffuse into liquids. The rate of diffusion of liquid is higher than that of solids. This is due to the fact that in the liquid state, particles move freely and have greater space between each other, as compared to particles in the solid state. What happens, students? Liquid is second state of matter. Liquid is a kind of state matter which don't have its particular shape, but it has a volume. It takes the volume of the container, because obviously, when we take the liquid, we keep it in a container. For example, take some cooking oil, take some milk, take some juice and take some cold drink. Keep this all different liquids in different containers, different glasses. Okay. Now, when you split these liquids in the on the floor, they get expanded. They get spoiled. Right? They start flowing because they don't have their particular exact shape, but they have volume. They acquire the volume in which they are kept. Okay, their volume increases. Now what you do? All the liquids of different containers, put all liquids in single container. What happens? The volume increases, right? The volume increases. So the liquid bodies don't have their own shape and they are not rigid, but in spite of this, they are called as fluid. They flow and they change the shape. They don't have their primary and exact shape. They change their shape according to where they are kept. Liquid are that state of matter, those who don't have any particular shape, right? Liquid वो होते हैं. Liquid किसे कहते हैं? Liquid याने वो matter जिसका खुद का shape नहीं होता, जिसकी खुद की body नहीं होती, वो उसी का shape ले लेते हैं जिसमें वो रखे जाते हैं. For example, पानी है, पकाने का तेल है, दूध है, juice है, cold drink है, ये तमाम चीजें liquid है. ये इनका खुद का शेप नहीं होता, ये जिसमें रखे जाए वो उन्हीं का शेप ले लेते हैं. फॉर एग्जांपल, पानी को हम ग्लास में रखेंगे तो वो ग्लास का शेप ले लेते हैं, दूध को हम ग्लास में रखेंगे तो वो ग्लास का शेप ले लेते हैं, जूस को हम ग्लास में रखेंगे तो वो ग्लास का शेप ले लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक को ग्लास में रखेंगे तो वो ग्लास का शेप ले लेते हैं. इतना है, ऐसा है कि सॉलिड बॉडी की तरह इनकी बॉडी रिजिड नहीं होती. ठीक है, इनकी बॉडी रिजिड नहीं होती. और सॉलिड में लिक्विड में फर्क यह है कि सॉलिड को किसी भी चीज को आप मार के दो टुकड़े कर सकते हैं, लेकिन पानी को मार के दो टुकड़े नहीं कर सकते. फॉर एग्जांपल, चौक है, चौक को तोड़ के दो पीसेस में कर सकते हैं, लेकिन पानी को तोड़ के दो पीसेस में नहीं कर सकते. फर्क क्या है? फर्क यह है कि पानी में जो है
पार्टिकल्स एक दूसरे से इस तरह मजबूत लगे हुए हैं कि वो अलग नहीं हो सकते, ठीक है। तो हमने देखा कि सॉलिड और लिक्विड में फर्क ये है कि सॉलिड को अगर आप तोड़ेंगे सॉलिड पार्टिकल को तो तोड़ेगा, लेकिन लिक्विड को तोड़ेंगे तो लिक्विड नहीं तोड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल चौक है, चौक को दो पीसेस करेंगे तो दो पीसेस हो जाएगा। इसी तरह पानी को दो पीसेस नहीं कर सकते आप। फर्क क्या है, वजह क्या है? वजह ये है, सॉलिड में जो है दो पार्टिकल के बीच में का जो बॉन्ड है थोड़ा सा वीक होता है, ठीक है। वीक होने की वजह से बहुत इजीली वो बॉन्ड टूट जाता है, लेकिन लिक्विड में वो बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता है। इतना स्ट्रांग होता है कि वो आप किसी भी तरह से उसको बॉन्ड तोड़ ही नहीं सकते, और बॉन्ड को तोड़ ही नहीं सकते। इस वजह से आप पानी के पीसेस नहीं कर सकते, ठीक है। पानी को अलग अलग पीसेस में डिवाइड नहीं कर सकते। सॉलिड पार्टिकल को आप एक चौक लो, एक पेंसिल लो, एक तल लो, इसको अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर सकते, तोड़ के पीसेस कर सकते, लेकिन लिक्विड के पानी के पीसेस नहीं कर सकते। और लिक्विड का जो अपना एक पर्टिकुलर शेप क्यों इसलिए नहीं होता, क्योंकि लिक्विड में जो है पार्टिकल्स बहुत फ्रीली मूव हो सकते हैं यहाँ से वहाँ से यहाँ, और ये दो पार्टिकल्स के बीच में बहुत ज़्यादा गैप होता है, इसलिए लिक्विड जो है लिक्विड का खुद का शेप नहीं होता। लेकिन सॉलिड में मूवमेंट करने के लिए जगह नहीं होती, बाउंस इतने ज़्यादा बाउंस रहते कि मूवमेंट करने के लिए जगह नहीं होती। बॉन्ड्स ज़्यादा रहते लेकिन वीक रहते, लिक्विड में बॉन्ड्स कम रहते लेकिन स्ट्रांग रहते। इस वजह से लिक्विड को तोड़ नहीं सकते, सॉलिड को तोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है गैशियस स्टेट। थर्ड इज गैशियस स्टेट। हैव यू ऑब्जर्व्ड ए बलून सेलर फिलिंग ए लार्ज नंबर ऑफ बलून्स फ्रॉम ए सिंगल सिलेंडर ऑफ गैस? इंक्वायर फ्रॉम हिम हाउ मेनी बलून्स इज ही एबल टू फिल फ्रॉम वन सिलेंडर। आस्क हिम विच गैस डज ही यूज इन द सिलेंडर। बच्चों गैसेस स्टेट को समझने के लिए एक एक्टिविटी करेंगे। तीन अलग अलग इंजेक्शन लेके क्या करो, उसकी जो सुराख होती है उसे बंद कर दो, ठीक है। इंजेक्शन के अंदर के पिस्टन को निकालो, एक में पानी डालो, एक में चौक पीस डालो और एक में गैस डालो, ठीक है। तीनों अलग अलग इंजेक्शन में, एक इंजेक्शन में पानी डालो, एक इंजेक्शन में गैस फिल करो और एक इंजेक्शन में चौक की पीसेस फिल करो। उसके बाद तीनों इंजेक्शन के पिस्टन को उसके मुंह में डाल के प्रेस करो, ताकत लगा, और आप देखो कि कौन सा पिस्टन प्रेस होने के काबिल है, कौन सा पिस्टन प्रेस होगा, और आप देखेंगे कि वो पिस्टन जिसमें गैस है वो प्रेस हो सक रहा है, ठीक है। वो पिस्टन जिसमें गैस है वो प्रेस हो रहा है, और वो पिस्टन जिसमें वो इंजेक्शन जिसमें चौक पीस है और वो इंजेक्शन जिसमें वाटर है उसके पिस्टन प्रेस नहीं होते, ठीक है। तो हमने क्या देखा, हमने ऑब्जर्व किया कि गैस जो है कंप्रेसिबल है, गैस जिस इंजेक्शन में गैस फिल्ड है उसका पिस्टन इजीली प्रेस हो रहा है, ठीक है। इस वजह से क्योंकि गैस के अंदर के जो पार्टिकल्स है वो बहुत फ्रीली मूव होते, बहुत ज्यादा काइनेटिक एनर्जी से मूव होते, यही वजह है कि हमें हम सारी चीज़ों के स्मेल ले सकते हैं, सारी चीज़ों की खुशबू ले सकते हैं। यही वजह है कि गैस के अंदर के पार्टिकल्स हवा के अंदर के पार्टिकल्स में जाके मिल के हमें खुशबू महसूस होती है। तो इसके पीछे प्रिंसिपल ये है कि गैसेस जो है कंप्रेसिबल होते हैं, ठीक है। वी हैव ऑब्जर्व दैट गैसेस आर हाईली कंप्रेसिबल, बहुत ज़्यादा कंप्रेसिबल होते हैं एज कम्पेयर टू सॉलिड एंड लिक्विड। द लिक्विडिफाइड पेट्रोलियम गैस LPG वॉट वी यूज इन अवर हाउसेस इज एज एग्जैक्ट गुड एग्जाम्पल फॉर अस।